बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ताज़ा तीन रिपोर्ट के मुताबिक आज मुल्क के बेशर इलाक़े में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि शाम और रात के औकात में कश्मीर जीबी, खैबर पख्तूनख्वा, बालाई खित्ता पटोहार, शुमाल मशरक़ी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों, शुमाली बलूचिस्तान, कोसलिमान और कैथर रेंज पर गरज चमक के तूफ़ान बनने और सिर्फ चंद एक मकामात पर बारिश और आंधी का इम्कान। मुल्क के दीगर और बेशर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक पंजाब के बेशर इलाकों में शाम रात के औकात में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि रात के औकात में मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, नारवाल, सियालकोट, लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, खित्ता पटोहार, डेरा गाजी खान, मुल्तान, सरगोदा और गिरदनवा में गरज चमक के बादल बनने और इक्का दुक्का मकामात पर बारिश और आंधी का इम्कान। जबकि दीर, चतराल, सवात, कोस्तान, बालाकोट, कुरम, खैबर समेत बालाई वस्ती खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ चंद एक मकामात पर बारिश का इम्कान। जबकि बलूचिस्तान और सिंध की साहली पट्टी पर हल्की बूंदाबांदी और मतला जुज़वी अबरआलूद रहने का इम्कान। ताज़ा नोट फरमा लें, 18-19 जून से मुल्क के बहुत से बालाई वस्ती और जनूबी इलाकों में मानसून की तूफ़ानी बारिशों का आगाज़ होगा। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शेयर का नाम कमेंट करें। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।